हेलो माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक माय चैनल विद अ न्यू वीडियो। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अगर आप लोगों को भी काफ़ी एक दो हफ्ते से खांसी लगी हुई है तो मुझे भी जैसे लगी हुई थी, अब ये मैं जो टिप्स फॉलो करती हूँ ना, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, इससे मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा है। तो सोचा आप लोगों के साथ भी ये जो है ना मैं टिप्स शेयर करती हूँ, ताकि आप लोग भी इस जो है ना बीमारी से, खांसी ज़ुकाम से जो है ना छुटकारा हासिल कर सके। तो ये जो है ना जादू स्टिक है, इसको मैंने यूज़ किया और जैसे जैसे मैंने यूज़ किया मुझे दिन ब दिन फ़र्क थोड़ा बहुत पड़ता रहा। तो पहले जो ना मैं काम करती हूँ सुबह उठ के, तो मैं हल्का सा पानी गर्म करती हूँ। जिन दिनों में मुझे खांसी लगी हुई है, आप लोगों ने ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना, इसे हल्का सा गर्म करके कि जितना आप लोग पी सकें, इसे पीती हूँ। फिर पीने के बाद फिर नेक्स्ट अगर ज़्यादा ही गला ख़राब हो ना, तो आप लोग साथ साथ जो ना डॉक्टर को भी ज़रूर चेकअप करवाएं, ताकि वो भी ट्रीट कर सके। सेकंड ये टिप्स है कि ये पानी लेके इसे गर्म करके ना, इसमें थोड़ा सा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा, जिन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई होता है बिल्कुल ज़्यादा नमक ना डालें, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल के मिक्स करके ना, तो इससे आप लोगों ने ना अपने गले के जो गरारे होते हैं ना, पानी यानी भी अंदर ना जाए, गले तक ला के ना तो गरारे करने हैं। इससे भी आप लोगों को बहुत फ़र्क पड़ेगा। ये छोटी छोटी टिप्स थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी, ताकि मुझे काफ़ी रिलीफ मिला, आप लोगों को मिले। नेक्स्ट ये मैं अपनी बेटी के भी करती रही हूँ सर्दियों में ना। तो ये विक्स जो होती है ना बाम, इसे आप लोग गले पे लगाएं, बैक पे, चेस्ट पे, और स्पेशली जब आप रात को सोते हैं ना तब ये यूज़ करें। और पाँव की जो तलियाँ होती है ना उसमें भी लगाएंगे ना, तो इससे भी रात को जो खांसी बार बार तंग करती है, सोने नहीं देती, तो इससे जो है ना बहुत ही रिलीफ मिला था। हमारे घर में 2 बच्चों को यूज़ किया था तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिले थे। नेक्स्ट ये जो स्टिक की हम बात कर रहे थे, इसकी बात करते हैं, ये है मुलट्ठी की स्टिक। ये इजीली पंसार की दुकान से आप लोगों को मिल जाएगी। तो ये जो मैं आप लोगों को छोटा सा टुकड़ा दिखा रही हूँ, इसे दो ना आप लोग तोड़ के मुंह में, ये मीठा इसका जायका होता है, बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता। इसे वॉश करके ना तो मुंह में आहिस्ता आहिस्ता आप लोग दबाएं ना, इसका जूस जो है ना ताकि चबा चबा के अंदर जाए और आपके गले को जो है ना रिलीफ मिले। और इससे मुलट्ठी जो है ना बहुत अच्छी होती है, खांसी भी इससे आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है। इवन कि आप लोग इसका ज़रूर यूज़ करें। इसका कहवा बना के भी पी सकते हैं, लेकिन इस तरह ज़्यादा आसान नहीं। उम्मीद है आप लोगों को आज की टिप्स पसंद आएगी। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।